गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे ब्लॉग में। आज हम जा रहे हैं मैनाल वाटरफॉल घूमने। चलिए शुरू करते हैं इस ब्लॉग को। ये है ना, नदी का कोठारी नदी है ये भीलवाड़ा में। मांडलगढ़ फोर्ट। हम पहुंच चुके हैं मैनाल वाटरफॉल। हमारे साथ है हितेश। 15 अगस्त भी है और छुट्टी का दिन भी है, तो लोग यहाँ वाटरफॉल देखने के लिए आए हुए हैं, पिकनिक एंजॉय कर रहे हैं अपनी। भीड़ देख सकते हैं आप, ग्रीनरी देखने को बनती है इधर। क्या दिखने वाला है? इसे मिनी खजुराहो भी कहा जाता है। देखिए आप, ये राजस्थान का मिनी खजुराहो मैनाल जलप्रपात और उसमें बना हुआ भगवान शिव को समर्पित मंदिर। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान इस मंदिर को भी तोड़ा गया था। ये है भगवान शिव मंदिर। औरंगजेब ने इस मंदिर को लगभग पूरा तोड़ रखा है। क्षत हालत में ये मंदिर खजुराहो से रिलेटेड ये मूर्तियाँ, इसी कारण इसे मिनी खजुराहो भी कहा जाता है। महाराज की भी प्रतिमा खंडित की हुई है। ये मंदिर परिसर है खजुराहो मंदिर के जैसे का ये मंदिर देख सकते हैं, कितनी खूबसूरत ये विश्व धरोहर है मैनाल वाटरफॉल में। इस मंदिर की खूबसूरती देखने को बनती है। ये कलाकृतियाँ आप देखिए। मंदिर की खूबसूरती देखने को बनती है, बट
मुस्लिम आक्रांताओं ने इस मंदिर की खूबसूरती को बिगाड़ दिया है। ये देखिए अश्व बना हुआ है मंदिर के गुंबज पर, और इधर शेर और हाथी। देखिए इसकी खूबसूरती मंदिर की। पत्थर के ऊपर नक्काशियाँ देखिए आप। ये हाथी यहाँ वाटरफॉल जाने का रास्ता है मंदिर के सामने से। यहाँ पे ले मेरे बच्चे कहाँ है पहले तो। क्या गजब वाटरफॉल है। नज़ारा देखने को ही बन रहा है यहाँ। पकड़ गए हाथ। क्या क्रिस्टल क्लियर पानी है। तुम अभी तजार देखे हैं तस्वीर में? हो मदर मसल जाए ना लटका मेरे मासी चाह ऊपर देखो फ्लैग। हम पहुंच चुके हैं भीलवाड़ा के शॉपिंग करने, जूडियो में भीलवाड़ा। आज के ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। मिलते हैं फिर एक और ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय। जय हिंद दोस्तों।